तो हेलो गाइस, आप सभी के प्यार से और आप सभी के दुआ से आज तुम्हारे भाई ने मर्सिडीज गाड़ी ले ली है। तो गाइस आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया इतना प्यार देने के लिए। तो आइए मैं आपको रिवील करता हूँ। तो गाइस ये है मेरा मर्सिडीज का ऊंट।